हल्दी की सब्जी राजस्थान की पहचान है। इसे खाने से सर्दी, जुकाम, कमर दर्द, जोड़ों के दर्द से राहत मिलती है। इसके साथ साथ यह हमारी कमजोर प्रतिरक्षा को भी बढ़ाती है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले कच्ची हल्दी को छिलकर उसका कद्दूकस कर ले। अब इसे घी में लाल होने तक तलें। अब इसे निकालकर बचे हुए घी में जीरे का तड़का लगाकर इसमें प्याज, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्च और हरी मटर को तल लें। इसके पक जाने के बाद इसमें भुनी हुई हल्दी वापस मिलाएं और 5 मिनट तक पकाएं। फिर इसमें 1 कटोरी दही डालकर मिक्स करें। अब इसमें लाल मिर्च, नमक, धनिया पाउडर और मसाले डालें। गर्मा गर्म हल्दी तैयार है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। आयुर्वेदिक और हेल्थ अपडेट के लिए हमारे चैनल सूर्या केयर को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। आयुर्वेद अपनाएं, सेहत बनाएं, स्वस्थ रहें, खुश रहें।